You're the first one. Let's do this. You're the first one. Let's do this. Oh yeah, let's do this. Oh this. Yeah, yeah. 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 I know it has to be this. Kami ke dalam lebur. पीछे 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 एक मिनट मेरे को प्रॉब्लम है अच्छा भाई Legendary Asha Bhosle ji. We have Sri Ashish Shelar ji. Sudesh Bhosle ji. And we have one more surprise guest. I'm not going to tell you till she arrives. At shop six, we'll be launching the phone. We're also honored to have Mr. Sameer Shetty and Mr. Fahim from Apple to grace this occasion. Sharp 6 o'clock, we are going to launch the phone. And then I'm just going to hand over the phone to Anmol ji. You just said it on record that you are giving me a phone today. Thank you so much. But you handed over the mic to me. Launch from iAzure, the new phone, which is 10S and 10S Max. We are very, very delighted that we have some esteemed guests who have already joined us. And very, very soon, we are going to inaugurate and get the phone in front of you. So please wait for your bated breath, because very soon, we'll have the brand new model of iPhone in front of you. Thank you.
Yay! I would like to give the first one to Asha ji. So there we have the first one going away. The first one here going away to our legendary Asha Bhosle ji. What a moment this is. Today we have the new iPhone up out in the market. All of you, yeah, this side. And our legendary Asha Bhosle ji, this is 10S Max, right? Thank you. So now we'll have the customers getting into the store and they can also lay their hands. And biggest screen ever. It is the biggest screen ever. With an iPhone. In any phone, I think. Yes? Thank you. Yeah. Ma'am. Yeah. 1, 2, and go. Thank you. Got it. पीछे मैम यहाँ पे मैम प्लीज कम नो प्लीज कम
माधुरी जी देखते हो तो नहीं, ये थोड़ा आगे मेरे कैमरे में आ रहा है, पीछे आ जाओ, पीछे पीछे आ जाओ, चलो विनोद भाई पीछे, सब लोग पीछे, थोड़ा पीछे आ जाओ, किसको उनको बोलेंगे। We are so honored today that Madhuri ji with her very auspicious hands, beautiful face, the most beautiful, even more beautiful than Marilyn Monroe, is going to give this to Nanni Kali. These are proceeds which she is giving to Nanni Kali. Please come forward. It's a Mahindra Trust Foundation from Madhuri ji's auspicious hands. To Nanni Kali, IAZUR is sponsoring this year 11 girls from high school and junior school. Thank you. अरे टाइट करो, टाइट करो उसको, पकड़ के रखो, पकड़ के। Yes, please, please. Get the customers on that side now. And can we get the Aditi? Sorry, Vinod bhai. Now, because the customers are coming. Okay, can we have all the prayers out? Chalo, chalo. We'll do our mics outside. Please, now. Okay, शांति, ये आयजोर जो दुकान है वो मैंने इसीलिए खोला है कि मेरी बहू के साथ, क्योंकि मेरी ग्रैंड डॉटर, मेरी जो पोती है अब उसका नाम है जानाई, अभी वो जिनेवा में पढ़ती है, उसको भी लंदन से एक अवार्ड मिला है आइकॉन करके, और
वो चाहती थी कि बच्चों के स्कूल में वो कुछ मदद करे, बच्चे पढ़ लिख सकें। तो हम हर साल हम नन्ही गली को अवार्ड देते, पैसे देते हैं, और जो दुकान है ये उसी के मर्जी से चालू किया है हमने, क्योंकि उसको मॉडर्न टेक्नोलॉजी जो है उनमें आजकल बच्चे तो बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, तो मॉडर्न टेक्नोलॉजी। मैंने कहा खोलो भैया, मैं तुम्हारे पीछे हूँ, और मैंने अपनी पोती के लिए ये दुकान खोला है, और मेरी बहू देखती है उसको। माधुरी जी भी आई हैं आज यहाँ पर, बेहद ही अच्छा अवसर है आज का। जी बहुत अच्छा अवसर है, क्योंकि कुछ नया ये कर रहे हैं, अनाउंस कर रहे हैं, और माधुरी जी बहुत अच्छी हैं, और उनको मेरे एक कॉल में उन्होंने मुझे कहा यस, ऐसे आजकल कोई करता नहीं है, और सब लोग मतलब बहुत बिजी होते हैं, दूसरे प्रोग्राम होते हैं, लेकिन उन्होंने कहा और वो आई। लता दीदी का भी जन्मदिन है आज, जन्मदिन है दीदी का, और दीदी मुझसे 4 साल बड़ी हैं, और कल 12 बजे मैं उनके साथ थी, और उनका बर्थडे हमने कल रात को ही 12 बजे के बाद मनाया सब घर के लोगों में, मेरा भाई उषा और मीना सब मतलब बाल बच्चे सब थे, और उसमें घर में बैठ के हमने केक काटा 12 बजे और जन्मदिन उसका मनाया। हाँ मैंने उसको पहले ही दो दिन महीने पहले उसको एक बंगड़ी मैंने दी थी, और वो उसने कल पहनी हुई थी और उसको बहुत पसंद थी वो। हाँ मेरी बड़ी बहन मीना ताई है, उसने दीदी के लिए एक लिखा है कि बड़ी दीदी करके, उसने हिंद मराठी में है, मराठी में दूसरा ये नाम है, और उसने दीदी के जो यादें हैं बचपन की उसमें उसको मतलब किताब में डाला है, और आज उसका वो है हाँ विमोचन है, और वहाँ शो हो रहा है कौन सा रंग भवन में शायद। दीदी की तबीयत कैसी है? दीदी की तबीयत अच्छी है। हाँ मुझे मालूम नहीं, मैं इन सब चीज़ों से दूर हूँ। मुझे कॉल लेना आता है और करना आता है, बाकी कुछ नहीं आता है। क्या विशेष है, क्या मतलब कामनाएं हैं आपकी आगे के लिए? अभी इस उम्र में कामनाएं क्या होगी, कामना ये है कि जब तक खड़ी हूँ गा रही हूँ भगवान मेरी आवाज़ तब तक रखें, और मेरी जो ग्रैंड डॉटर है वो डांस में और कथक डांस में वो उसने परीक्षाएं दी हैं गांधर्व महाविद्यालय की, और वो डांस भी सीख रही है, गाना भी सीख रही है, इंग्लिश भी गाना सीख रही है, उनका भी गाती है, हमारा इंडियन भी गाती है, तो मुझे आशा है कि वो अच्छी बने। पता नहीं नसीब में क्या लिखा हुआ है, अगर आशा ने आशा की है तो ज़रूर पूरी होगी आशा। भगवान आप भगवान आपके मुख मुँह में शुद्धि शक्कर। एक चीज़ और, वो आप एक बार कह रही थी आपके ऊपर फिल्म बनाने के लिए और किताब के लिए, उसकी बात कहीं बड़ी आगे कुछ न बोले ना। किताब तो मतलब वैसे तैयार है, लेकिन पता नहीं कैसे कभी करूँगी। फिल्म आपके ऊपर फिल्म? नहीं मैंने नहीं कहा कभी फिल्म बनाने का। आपने कहा था प्रियंका चोपड़ा करेंगी रोल, ऐसा कोई मुझे पूछ रहा था कि आपके ऊपर पिक्चर बनेगी तो कौन काम करेगी, तो मैंने कहा प्रियंका चोपड़ा करेगी। नवरात्रि के लिए क्या? नहीं, एक सेकंड, अभी नवरात्रि नहीं आई, एक मिनट। तो अभी कौन करे, अगर करे तो आप रोल, अब जैसे प्रियंका के अलावा, जैसे प्रियंका तो व्यस्त हो गई है, अब मेरे जैसे मोटी कोई होगी तो वह करेगी काम। मैम एक महिलाओं के उत्थान के लिए आजकल बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, महिलाएं खुद आगे बढ़ के अपने बारे में बता रही हैं, जो परेशानियां वो झेलती हैं फिल्म इंडस्ट्री में, या किस तरह कुछ कहते हैं अंग्रेजी में मी टू कैंपेन, आप भी सहमत हैं इस चीज़ से, मतलब कैसे आप देखती हैं? यह औरतों पे काफ़ी अरसे से मतलब काफ़ी सदियों से जुल्म हो रहा है, उनको खाली किचन में ही मतलब खाना ही पकाओ और बच्चे पैदा करो और कुछ बोलो मत, ऐसे रखा हुआ है, तो उनसे बाहर औरत आनी चाहिए, जैसे मैं आई, मैंने किचन भी संभाला बच्चे भी पाले, लेकिन बाहर मैं मतलब मेरा करियर बनाया। पर
आजकल क्या है, मैं महिलाएं खुल के बोलने लगी, जैसे ये विदेश में शुरू हुआ था मी टू कैंपेन, अब लोग है ना खुद महिलाएं बोल रही हैं कि किसने हमारे साथ कुछ किया, गलत किया। आपको लगता है ये सही है कि एकदम से मुंह पे सबके सामने ये बातें रखना? एक तरह अच्छा है, एक तरफ से अच्छा है, क्योंकि दुख बताना चाहिए, जुल्म जो हुआ है वो बताना चाहिए। नहीं बताएंगे तो जो करने वाले हैं उनको तो छुट्टी मिल जाएगी, तो ये अच्छा है कि औरतें बात करें। अच्छा जी, ऐसे ही एक और एक्ट्रेस है जिन्होंने अभी कहा है, जिन्होंने बोला है, तनुश्री दत्ता ने उनके कुछ प्रॉब्लम्स जो उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में झेले थे वो उन्होंने मीडिया के सामने लाए हैं, आप कुछ रिएक्ट कर ले? मुझे मैं ना रेडियो सुनती हूँ, ना मैं टीवी का ये देखती हूँ, ना मैं पेपर पढ़ती हूँ, मैं मेरी दुनिया में ही रहती हूँ। मेरे को ये सब मुझे पता नहीं है, कौन क्या बोला है, कौन मेरे मुझे पता नहीं। अरे नवरात्रि छोड़ो भैया, अभी बहुत दूर है। हाँ, एक मिनट, फिर भी दुर्गा माता का अवसर है, अंतिम प्रश्न है आपसे, विशेष चाहते हैं अगर आप दुर्गा माता के लिए और आने वाले दुर्गा माँ के लिए। मैंने एक गाना बंगाली में किया है और वो पिक्चराइज भी किया है, और अभी वो दुर्गा माँ की जब पूजा होगी कलकत्ता में तो सारे पेंडोल में मेरा गाना बजेगा, और टीवी पे मतलब क्या ट्विटर का बताया, कौन सी पता नहीं, इंस्टाग्राम, हाँ किसी पे आएगा वो। मैं झलक दिखा के जाइए ना, कब मिलती नहीं है, थोड़े से एक बार सुना के। नहीं अभी नहीं, बोल तो बता दी। नहीं बोल नहीं बताना, हमें अच्छी कोलकाता है। ओके परफेक्ट, थैंक यू मैम। बायोग्राफी ने फिल्म ये इतना इसमें होना चाहिए यार।